Welcome to Zia, where we aim to break the language barrier and open the heart of listeners to soulful writing and renditions. Today, we bring to you a kalam by Hazrat Sultan Bahu. Sultan Bahu was one of the greatest Sufis of the world, and his thought equals that of Jalaluddin Rumi, the great and famous Persian Sufi poet of the 12th century. He authored more than 140 books in Persian on mystical truth. In the Indo-Pak subcontinent, he is more renowned for his poetry in Punjabi. His path was the Sufi path of love, and his surrender to the divine beloved was unconditional and complete. कहते हैं बचपन से ही उनके चेहरे से ईश्वरीय नूर टपकता था. उनका संबंध सूफी के कादरी सिलसिले से है. उनकी रचना में सोज है. वे बाकी सूफी संतों की तरह मौत से पहले मरने में यकीन रखते थे. उनकी अधिकतर रचनाएं फारसी में हैं. पंजाबी में उन्होंने सिरफियाँ लिखी हैं. सिरफियाँ पंजाबी कविता की एक शैली जिसमें छंद वर्णमाला के क्रम से शुरू होते हैं. Abayte Bahu is considered a masterpiece amongst the seekers of Sufi teachings. In this important teachings, for ardent lover of Allah are addressed in the most eloquent manner. The reality of soul and spirit is described for the people seeking Sufi path and spiritual satisfaction of the innermost. This is the only piece of writing which is in Punjabi. All other literature of Hazrat Sultan Bahu was originally written in Persian. तो आज हम लेकर आए हैं हजरत सुल्तान बाहू के पंजाबी कलाम अबायते बाहू से कुछ सिनफियाँ. अलिफ अला चंबे दी बूटी. अलिफ उर्दू वर्णमाला का पहला अक्षर. अलिफ अला चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लाई हो. नफियस बाद दा पानी मिलिया हर रंगे हर जाई हो. अंदर बूटी मुशक मचाया जा फुल्लां ते आई हो. जीवे मुर्शद कामिल बाहू जिससे बूटी लाई हो. मेरे मुर्शद मेरे गुरु ने मेरे हृदय में खुदा की भक्ति का एक बीज बोया है. यह चंबे की खुशबूदार बूटी. Why चंबे दी बूटी? The flower symbolizes unity, new beginning. It also symbolizes a break in this unity, which is why it is commonly seen at funerals as well. मेरे मुर्शद ने इसे मेरे मन के अंदर लगाया है. यह बूटी धर्म के प्रति निष्ठा और अपने अस्तित्व की स्वीकृति के साथ फलती फूलती है. मेरे द्वारा नकारात्मक और ईश्वर के प्रति समर्पण दोनों के पानी के द्वारा ही यह बूटी पोषित है. मेरे खुदा मेरे हर धड़कती हुई नब्ज में मौजूद हैं. ईश्वर मेरे तन मन हर जगह व्याप्त हैं. My master has planted in my heart the jasmine of Allah's name. Both my denial that the creation is real and my embracing of God, the only reality, have nourished the seedling down to its core. When the birds of mystery unfolded into the blossoms of revelation, my entire being was filled with God's fragrance. May the perfect master who planted this jasmine in my heart be ever blessed, O Bahu. Alif Allah chambe di booty, मुर्शद मन विच लाई हो. नफियस बाद दा पानी मिलिया हर रंगे हर जाई हो. अंदर बूटी मुशक मचाया जा फुल्ला ते आई हो. जीवे मुर्शद कामिल बाहू जिससे बूटी लाई हो. अलिफ अला चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लांदा हो. जिस गत ओते सोना राजी ओहो गत सिखांदा हो. हर दम याद रखी हर वेले सोना उठांदा बहांदा हो. आपे आप समझेंदा बाहू ओ आपे आप बन जांदा हो. My master has sown in my heart the jasmine of God's name. He has taught me how to captivate the heart of my charming beloved.
He keeps me in his thought eternally. He always makes me do as per his will. He himself grants me his wisdom, O Bahu. He himself molds me into his own real self. मेरे मुर्शिद गुरु ने मेरे मन में भक्ति रूपी चमेली का पौधा लगाया है। उन्होंने मुझे सिखाया है कि मेरे प्रिय का दिल कैसे मोहित करना है। वह मुझे सदा अपने ख्यालों में रखता है और मुझे अपनी मर्जी से उठाता बैठाता, यानी अपने हुक्म में रखता है। वह स्वयं मुझे अपना ज्ञान प्रदान करता है। हे बाहु, वह स्वयं मुझे अपने वास्तविक स्वरूप में ढालता है। अलिफ फला चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लांदा हूँ। जिस गत उत्ते सोना राजी ओहो गत सिखांदा हूँ। हरदम याद रखी हर वेले सोना उठदा बहांदा हूँ। आपे समझ समझेंदा बाहू वो आपे आप बन जांदा हूँ। अलिफ अल्लाह पढ़ियो पढ़ हाफिज होयो ना गया हजाबों पर्दा हूँ। पढ़ पढ़ आलिम फाजिल होयो अजे भी तालिब जरदा हूँ। लख हजार किताबां पढ़ियां पर जालिम नफज न मरदा हूँ। नफस ईगो। लख हजार किताबां पढ़ियां पर जालिम नफज न मरदा हूँ। बाज फकीरा किसे न मारिया बाहू एहो चोर अंदर दाहू। You have read the name of God over and over. You have stored the Holy Quran in your memory. But this has not still unveiled the hidden mystery to you. Instead, your learning and scholarship have sharpened your greed for worldly things. None of the countless books you have read in your life has been able to destroy your brutal ego. Indeed, none. But the saints can kill this inner thief, for it ravages the very house in which it lives. आपने भगवान का नाम बार बार पढ़ा है। आपने पवित्र कुरान को अपनी स्मृति में संग्रहित किया है, लेकिन यह अभी भी छिपे हुए रहस्य का खुलासा नहीं कर पाया है। इसके बजाय आपकी शिक्षा और छात्रवृत्ति सांसारिक चीज़ों के लिए लालच को और तेज कर दिया है। आपने जीवन में जितनी अनगिनत किताबें पढ़ी हैं, उनमें से कोई भी आपके क्रूर अहंकार को नष्ट नहीं कर पाई है। वास्तव में संतों के अलावा कोई भी इस आंतरिक चोर को नहीं मार सकता है, क्योंकि वह उसी घर को उजाड़ देता है जिसमें वह रहता है। अलिफ अल्लाह पढ़ियो पढ़ हाफिज होयो ना गया हजाबों पर्दा हूँ। पढ़ पढ़ आलिम फाजिल होयो अजय भी तालिब जरदा हूँ। लख हजार किताबां पढ़ियां पर जालिम नफज न मरदा हूँ। बांझ फकीरा किसे न मारिया बाहू एह चोर अंदर दाहू। अलिफ असलत सुनिया दिल मेरे जिंदा बला कुकेंदी हूँ। हुब वतन दी गालिब हुई हिक पल सोन न देंदी हूँ। कहर पवे एह रैजन दुनिया हकदा राह मरेंदी हूँ। आशिक मूल कबूल न बाहू जारो जार रुवेंदी हूँ। When, at the time of creation, God separated me from himself, I heard him say, "Am I not your God?" "Indeed you are," cried my soul, reassured. Since then has my heart flowered with inner urge to return home, giving me not a moment of calm here on earth. May doom strike this world. It robs souls on their way to the God. The world has never accepted his lovers. They are prosecuted and left to cry in pain. सृष्टि की संरचना के समय खुदा ने मुझे खुद से जुदा कहा मैं तुम्हारा परमेश्वर नहीं हूँ। वास्तव में तुम हो, मेरी आत्मा ने कहा पूरे विश्वास के साथ। तब से मेरा दिल बेचैन है, घर लौटने की आंतरिक इच्छा के साथ। मुझे यहाँ पृथ्वी पर शांत होने का क्षण नहीं देता। कयामत इस दुनिया पर प्रहार करे। यह आत्माओं को भगवान के रास्ते में लूटती है। उनके चाहने वालों को दुनिया ने कभी स्वीकार नहीं किया। उन्हें सताया जाता है और दर्द में रोने के लिए छोड़ दिया जाता है। अलिफ अलसत सुनिया दिल मेरे जिंद बला कुकेंदी हूँ। हुब वतन दी गालिब होई हिक पल सोन न देंदी हूँ।
कहर पवे ए रैजन दुनिया, हक दा राह मरेंदी हूँ, आशिक मूल कबूल न बाहू, ज़ारों ज़ार रुवेंदी हूँ। अलिफ अद्दी लानत दुनिया ताई, सारी दुनिया दारा हूँ, जे राब साहब दी खर्च ना कीती, पैन गजब दी अमारा हूँ। प्यो कोलों पुत्त कहावे, पठ दुनिया मक्कारा हूँ, जिन्हा छोड़ी दुनिया बाहू, लहसन बाग बहारा हूँ। Cursed is life in this world. Twice as cursed are those who are attached to it. Those who have not dedicated their lives to God shall suffer the unrelenting blows of destiny. Very bad is this sly world. It can even prompt a father to kill his own son. Those who have renounced this world will enjoy the delights of garden that is eternally in bloom. इस दुनिया में जीवन शापित है। दुगने शापित हैं वो जो इससे जुड़े हुए हैं, जिन्होंने अपना जीवन भगवान को समर्पित नहीं किया है। नियति के अथक प्रहारों को भुगतना होगा। घिनौनी है ये धूर्त दुनिया। यह एक पिता को अपने ही बेटे को मारने के लिए भी प्रेरित कर सकती है। जिन्होंने इस संसार को त्याग दिया है, वही उस बगीचे का आनंद लेंगे जो सदा खिला रहता है। अलिफ अद्दी दुनिया लालत ताई, सारी दुनिया दारा हूँ, जे राह साहब ते खर्च न कीती, पैन गजब दिया मारा हूँ। प्यो कोलो पुत्त कहावे, पठ दुनिया मक्कारा हूँ, जिन्हा छोड़ी दुनिया बाहू, लहसन बाग बहारा हूँ। अलिफ ईमान सलामत हर कोई मंगे, इश्क सलामत कोई हूँ, जिस मंजिल नू इश्क पुचावे, ईमाने खबर न कोई हूँ। मंगन ईमान शर्मावन इश्कों, दिल नू गैरत होई हूँ, इश्क सलामत रखी बाहू, दिया ईमान तरोई हूँ। Believers pray to God for the protection of faith, but few pray for the gift of His love. I am ashamed at what they ask for, even more at what they are willing to yield. Religion is quite unaware of the spiritual plan to which love can raise us. O Lord, keep my love for you ever fresh, says Sultan Bahu. I shall mortgage my religion for it. विश्वासियों ने विश्वास की रक्षा करने के लिए भगवान से प्रार्थना की, लेकिन कुछ लोगों ने उसके प्यार के उपहार की प्रार्थना करी। वो जो मांगते हैं उस पर मुझे शर्म आती है, इससे भी ज्यादा कि वो क्या देने को तैयार हैं। धर्म आध्यात्मिक स्तर से बिल्कुल अनजान है, जिसके लिए प्यार हमें सक्षम बना सकता है। बाहु कहता है, मेरे प्रेम को सदा ताज़ा रख, मैं इस प्रेम के लिए अपना धर्म गिरवी रख सकता हूँ। अलिफ ईमान सलामत हर कोई मंगे, इश्क सलामत कोई हूँ, जिस मंजिल नू इश्क पुचावे, ईमाने खबर न कोई हूँ। मंगन ईमान शर्मावन इश्कों, दिल नू गैरत होई हूँ, इश्क सलामत रखी बाहू, दिया ईमान तरोई हूँ। Thank you for listening.